Okay, so first of all, I will come to the problem statement, then I will come to the solution. Okay, I'm going to write a code here. Just tell you one. I'm going to write a code here. So it is very simple. I want to write a code to divide two numbers. So tell me, int a equal to 4. Is it okay? Int b equal to 2. Int c equal to, we write int c, declare it, and then write c equal to a divided by. Anybody can tell me if it is giving any error? Why it is giving the alert on c? Anybody can tell me? Haji, yes or no? Koi batayega? C mein dekho alert de raha hai. Kya de raha hai? Local variable not declared. It is saying local variable is not used. Local variable is not used. आपको अलर्ट दे रहा. अब क्या यूज करने का मतलब, आपने देखो कैलकुलेशन आप कर दी, इसको कहीं यूज नहीं किया, तो इसको यूज कर लेते हैं. एस वाई एसओ करते हैं, एस वाई एसओ, और यहाँ पे लिखते हैं सी. ठीक है, ठीक है, देखो चले गए यार अलर्ट. चलो प्रोग्राम सही चल रहा है. Yes, sir. So I'm writing a program in a systematic way so that you can understand that program is running fine. So I'm writing a code. I'm first line of code I'm writing program start. So when it will be printed, so you'll assume that, or you can understand program is starting. So this is the first line of code, program start, and after SOP I'm writing a code, that is program end. Is it okay? So usually what is the flow of the Java? Java enters into the main method and it starts from the line, first line in it, and then execute all the lines. Like it will start from this line and will end on this line. Yes or no? Yes, sir. So I'm writing the program and just you will tell that it executed the whole program or not. I'm running it. Because you are able to see this one, means it is started from here and it is printing. It is. So that's why it is go end to the program, right? Now I'm doing one thing. Instead of B, I'm just giving the value of B 0. Now tell me what will happen. Are you able to see any error in the program? Now let me run it. Are you able to see the first statement is printed? Yes. Are you able to see the last statement is printed? No. Now tell me one thing. This statement is printed when the control go to the next line. And in any line of code, you can say the program is terminated. Program is terminated. मतलब क्या हुआ? जब आपका प्रोग्राम यहाँ से चलता है, तो यहाँ से चला, अगली लाइन पे गया, and when it will reach to a particular line, it throws some error. उसने क्या दे दिया? एक error दे दी. And due to that reason, it has not proceed to the rest of the lines. Getting my point? Yes. तो हुआ क्या कि जब आपका कोई प्रोग्राम चलता है और प्रोग्राम के चलने में बीच में कहीं पे भी कोई किसी लाइन में प्रॉब्लम आ गई, तो आपका प्रोग्राम आगे जो उसके आगे की जो लाइनें हैं उनको एग्जीक्यूट नहीं करता है. दैट इज नॉट अ गुड बिहेवियर. ये अच्छा नहीं माना जाता है. क्यों? आप मुझे बताओ, अगर इस लाइन में कोई प्रॉब्लम थी, सपोज टेक द एग्जाम्पल, इस लाइन में कोई भी प्रॉब्लम थी, इफ देयर इज एनी प्रॉब्लम इन लाइन नंबर 9 और 8, इस लाइन में आपको लगता है कोई प्रॉब्लम है? ये तो एक सिंपल एसओपी का स्टेटमेंट है. यस और नो? यस. तो अगर किसी लाइन में प्रॉब्लम, इफ एनी लाइन कंटेन्स एनी प्रॉब्लम, तो इसको तो चलना चाहिए ना. इसमें तो अपनी कोई प्रॉब्लम, एक तो सिंपल एसओपी है भाई. किस ऐसा, इट इज समथिंग लाइक दैट, हम बोलते हैं ना रियल लाइफ में, क्या किसी की गलती की सजा किसी और को तो नहीं देनी चाहिए ना. अब भाई अगर किसी की गलती यहाँ पे थी कि कुछ गलत कोड चला, तो इसमें इस बेचारी की क्या गलती थी? इसने तो सिंपल काम, मुझे प्रिंट करके दे दो प्रोग्राम एंड. गेटिंग माई पॉइंट? यस. सो व्हेनेवर, नाउ जस्ट फोकस ऑन माई वर्ड्स, व्हेनेवर यू आर रनिंग अ प्रोग्राम and if your program is starting from the first instruction and it is not executing the last of the instruction due to some problem which comes between the execution, this is called exception. जब आपका प्रोग्राम स्टार्ट करना शुरू करता है और आगे चलते चलते लास्ट लाइन तक किसी वजह से कंटिन्यू नहीं पहुंच पा रहा है या बीच में ब्रेक हो जाता है, तो दैट कंडीशन इज नोन एज एक्सेप्शन. ठीक है, अब एक्सेप्शन क्यों आती है, कैसे आती है, ये मैं आपको दिखाता हूँ. अब आपको कैसे पता रहेगा, हाउ यू कम टू नो दैट एक्सेप्शन अकर्स, क्योंकि आपका लास्ट इंस्ट्रक्शन चला नहीं और आपके कंसोल पे यू विल एबल टू सी अ एरर,
Java Earth, Java Lens Arithmetic Exception Divide by Zero, and it is also telling you the line. ये दिख रहा है Java 11. यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा. Where the control is going? मैंने Java यहाँ पे क्लिक किया. देखो error पे. कहाँ control जा रहा है? 11. 11. इसका मतलब आपकी इस line पे कोई problem आई है जिसके कारण ये control आगे नहीं गया. चलो इस line पे problem आई थी. तो प्रॉब्लम आई थी तो कंट्रोल आगे जाना चाहिए. तो एक्सेप्शन करता क्या कि अगर प्रॉब्लम आती है, इफ द प्रॉब्लम इज कमिंग टू द पर्टिकुलर लाइन, इट टर्मिनेट्स द प्रोग्राम एंड नॉट एग्जीक्यूट रेस्ट ऑफ द लाइन. मतलब अगर यहाँ पे प्रॉब्लम आई तो यहाँ से प्रोग्राम से बाहर चला जाएगा और आगे की लाइनों को नहीं चलाएगा. तो जब टर्मिनेट हो जाता है, दिस इज कॉल्ड एक्सेप्शन एंड वी शुड हैंडल दिस सिचुएशन. हमको उस सिचुएशन को हैंडल करना है ताकि ऐसा ना हो. एंड दैट कॉन्सेप्ट इज नॉट एक्सेप्शन हैंडलिंग. जो प्रॉब्लम आती है उसको बोलते हैं एक्सेप्शन, और उसको सोल्यूशन हम कैसे देते हैं, एक कॉन्सेप्ट है, दैट इज कॉल्ड एक्सेप्शन हैंडलिंग. गेटिंग माय पॉइंट? तो करते कैसे, जिस भी लाइन में हमको प्रॉब्लम आती है, वी ट्राई टू रैप दैट लाइन इन ए ब्लॉक. हम एक ट्राई नाम का एक ब्लॉक बनाते हैं, ऐसे ट्राई, देखो स्टार्ट करली ब्रेसेस, और जिस लाइन में प्रॉब्लम आती है उसको हम वी रैप इट इन ए ट्राई. और इसके बाद एक और ब्लॉक बनाते हैं, ट्राई के बाद एक ब्लॉक होता है, दैट इज कॉल्ड कैच. कैच, और यहाँ पे हम देखो लिखते हैं कैच, और इसके अंदर लिखेंगे एक्सेप्शन, EXCEPTION, एक्सेप्शन. ठीक है, ये करता क्या है, इस ब्लॉक का काम क्या है. अब ये क्या करेगा कि अगर आपके इस लाइन में कोई प्रॉब्लम आए, जस्ट सी केयरफुली, इफ दिस लाइन इज क्रिएटिंग एनी प्रॉब्लम, तो आपका प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं होगा. वो कंट्रोल कहाँ चला जाता है, इस कैच में. कहाँ चला जाता है, हाँ जी बोलो, कहाँ जाता है. ठीक है, कंट्रोल कहां पे आ जाएगा, अगर इस लाइन में प्रॉब्लम आई तो द कंट्रोल ऑफ द जावा एग्जीक्यूशन विल कम टू द कैच ब्लॉक. यहां पे आने के बाद अब वो आपका प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं करेगा. इसके आने के बाद यहां जो भी आपने लिखा है वो चलेगा, उसके बाद रेस्ट ऑफ द प्रोग्राम विल बी एग्जीक्यूटेड इन अ नॉर्मल वे. गेटिंग माय पॉइंट? यस सर. चलो तो पहले आपको मैं प्रोग्राम चला के दिखाता हूं. उससे पहले यहां पे एक एरर दे रहा है. एरर ये दे रहा है, The local variable C may have not been initialized. अब देखो क्या कर रहा है, यहाँ पे आपने C को declare किया है, यहाँ पे आप C को इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन चूंकि आपने try block में लिख दिया code, तो ये code C क्या बन गया, इसके अंदर का local बन गया. क्या बन गया, कि आपने काम क्या किया है, local किया है. अब ये कह रहा है इसमें कोई value initialize करो, तो जो भी local variable होते हैं that is mandatory to initialize some value. तो मैंने इसको zero initialize कर दिया. ठीक है, जब भी कोई local variable होगा, this is an interview question that local variable should be initialized. तो मैंने zero कर दिया. अब इस प्रोग्राम को रन करके दिखाता हूं, देखना क्या होगा. क्या हुआ, प्रोग्राम पूरा चला कि नहीं चला? यस सर. अब आपको लग रहा होगा कि प्रोग्राम चला, इसमें ऐसा तो प्रदीप ने जो किया इसमें ऐसा कुछ है नहीं. तो मैं आपको दिखाता हूं, अगर मैं स्केच के अंदर कोई ऐसा स्टेटमेंट लिख दूं तो आपको प्रिंट होते दिखेगा कि कंट्रोल यहां पे गया है. तो मैं यहां पे कुछ ऐसे लिखता हूं, कंट्रोल विल कम हियर. अब आप देखना, मैं कोड चला रहा हूं, आपका ये लाइन प्रिंट होगी. ये लाइन क्यों प्रिंट होगी, अब भी प्रॉब्लम आ रही है. जब कंट्रोल यहां पे आएगा तो उसमें लाइन में प्रॉब्लम आएगी, और प्रॉब्लम होने के बाद प्रोग्राम विल नॉट बी टर्मिनेटेड, द कंट्रोल विल गो टू द कैच ब्लॉक. इस कैच ब्लॉक के अंदर जाएगा, उसके जाने के बाद इसका काम है बाकी के कोड को एज इट इज चलाना. अब देखो जरा सही चला रहा है. गेटिंग माय पॉइंट? हाँ जी, इसको डाउट. अच्छा, अब इसका ट्राई कैच का पर्पस क्या होता है, कि अगर कभी भी प्रॉब्लम आए, शुड सो दैट इट कैन एग्जीक्यूट योर प्रोग्राम इन अ नॉर्मल वे. अगर प्रोग्राम में प्रॉब्लम नहीं आएगी तो ट्राई के बाद कंट्रोल क्या होगा, कैच में नहीं जाएगा. आपको दिखाऊं, अगर मैं यहाँ पे बी की जगह जीरो की जगह टू कर देता तो प्रॉब्लम नहीं आती. ठीक है, देखो अब देखना आपका प्रोग्राम चलेगा, क्या वो लाइन प्रिंट होती है जो कैच ब्लॉक में प्रिंट हुई. हाँ जी, प्रिंट हुई कि नहीं हुई? नहीं सर. नहीं, तो आपका देखो प्रोग्राम कैसे चला, केवल आपके प्रोग्राम में एक सेफर साइड आपने एक हैंडलिंग लगा दी. यू हैव अप्लाइड अ प्रॉपर हैंडलिंग इन योर कोड दैट व्हेनेवर इट विल गो टू द ट्राई ब्लॉक एंड इफ एनी प्रॉब्लम कम्स टू हियर द कंट्रोल विल गो टू द कैच ब्लॉक. इफ द प्रॉब्लम विल नॉट अराइज, कंट्रोल विल नॉट गो टू द कैच ब्लॉक, इट विल गो टू द फर्दर लाइन ऑफ कोड. गेटिंग माय पॉइंट? Yes, ठीक है, तो आपको ये काम, ये एक्सेप्शन हैंडलिंग का इसीलिए यूज होता है कि आपके प्रोग्राम में कहीं पे भी आपको ऐसा लगता है जहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है, तो आपको हमेशा बेस्ट प्रैक्टिस उसको ट्राई कैच में रखना चाहिए. गेटिंग माय पॉइंट? आपको क्वेश्चन पूछ ही नहीं रहा हूं. किसी के दिमाग में कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है?
सर जैसे हम इफ एल्स में जैसे एक बार इफ लिखते और नीचे हम एल्स एल्स ऐसे ब्लॉक बनाते तो ट्राई कैच में भी वैसे होता है क्या? नहीं नहीं मैं समझा नहीं, कैन यू कम अगेन, फिर से बताइए। अगर ये ट्राई ब्लॉक लिखा मैंने और ये कैच है तो और एक कैच का कैच आ सकता है इसके नीचे? हाँ, अभी मैं वो प्रॉब्लम बताऊंगा आपको, वो प्रॉब्लम बताऊंगा अभी, इसमें कोई प्रॉब्लम, दैट इज कॉल्ड मल्टीपल एक्सेप्शंस, ठीक है? चलिए अब दिखाता हूँ। अब इसमें देखो, यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली चीज ये देनी है कि आप अगर ये वाला कोड नहीं भी लिखते, देखो जब मैं इसको अगर केवल आपका ये वाला कोड लिखा हुआ था तो आपको कंपाइल टाइम एरर नहीं आ रही थी। कंपाइल टाइम एरर किसको बोलते हैं कि जब मैंने कोड लिखा है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, लेकिन जब मैं चला रहा हूं तो उसमें प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है? अभी यहाँ पे वैल्यूज की देखो, बी की वैल्यू 2 है तो प्रॉब्लम नहीं आ रही, लेकिन अगर किसी ने वैल्यू बी की अगर मान लो 0 दे रखी होती इनपुट तो प्रॉब्लम आ जाए। तो आपकी प्रोग्राम आपको लिखते वक्त कंपाइल करते वक्त एरर नहीं दे रहा है, लेकिन जब चला रहे हो तो ऐसा प्रोग्राम जब एरर देता है तो ऐसी एरर, ऐसी एक्सेप्शन को बोलते हैं चेक्ड एक्सेप्शन, सॉरी अनचेक्ड एक्सेप्शन। क्या बोलते हैं अनचेक्ड एक्सेप्शन क्यों बोलते हैं? कि हमको अनचेक्ड का मतलब, ये जो अनचेक्ड और चेक्ड होते हैं ये होता है कंपाइलर के रिस्पेक्ट में। कंपाइलर मतलब जो इस प्रोग्राम को चेक कर रहा है, कंपाइल कर रहा है, वो इसमें कोई एरर नहीं पकड़ पा रहा है, उसको कोई एरर नहीं लग रही, लेकिन जब ये चल रहा है तो एरर आ रही है, तो ऐसी एक्सेप्शन को क्या बोलते हैं? अनचेक्ड। इसी को अनचेक्ड भी बोलते हैं, या इसको आप ये भी बोल सकते हो रन टाइम एक्सेप्शन। रन टाइम मतलब जो कंपाइल टाइम पे नहीं आ रही है वो कब आएगी? रन टाइम एक्सेप्शन, ठीक है? क्लियर है? ठीक है, अब आपको दिखाता हूं, मैं एक कोड और करके दिखाता हूं। इसी प्रोग्राम को मैं एक और प्रोग्राम के समय लिख के दिखाऊंगा, देन आई विल शो यू नेक्स्ट एंट्रेंस। तो मैं पे मेन मेथड एक और बना रहा हूं, इस मेन मेथड को कुछ और नाम देता हूं, वरना दो मेन मेथड अलाउड नहीं है। इधर अब मैं इसके अंदर एक कोडिंग लिखने जा रहा हूं, किसी भी फाइल को रीड करना चाहता हूं, किस फाइल को रीड करना चाहता हूं? आई एम गोइंग टू पुट अ फाइल इन ऑन नहीं जब तो पहले गए अच्छा तो जब भी हम देखो यहाँ पे अभी आपको ये कॉन्सेप्ट मैं दोबारा बताऊंगा, जब भी किसी फाइल को हैंडल करना होता है इन जावा, व्हेनेवर यू वांट टू हैंडल एनी फाइल, नॉट एनी फाइल, इन जावा, बिकॉज़ जावा इज ओप्स बेस्ट लैंग्वेज, जावा ट्रीट्स एवरीथिंग इन टर्म्स ऑफ क्लास एंड ऑब्जेक्ट। जावा में अगर कोई भी चीज आपको हैंडल करनी है, कोई भी चीज, तो उसको उसने किसमें हैंडल करते हैं? इन द फॉर्म ऑफ ऑब्जेक्ट एंड क्लास। अब ऑब्जेक्ट के फॉर्म में इस्तेमाल करने का मतलब मेमोरी में जब भी कोई चीज अपने पास हैंडल करता है उसे ऑब्जेक्ट बनाता है, उसका ऑब्जेक्ट बनाता ही है। तो अगर आपको किसी फाइल को रीड करना है तो जावा में उस फाइल का बनाना पड़ता है ऑब्जेक्ट। कैसे? एक क्लास है जिसका नाम है फाइल, फाइल फाइल इक्वल टू न्यू फाइल करके इसके अंदर आप ये उसका फाइल का पाथ डाल दो। तो मैं फाइल का पाथ डाल रहा हूँ डेस्कटॉप, और फाइल का नाम था निहारिका। तो फाइल डेस्कटॉप पे, इसका मैं बाकी यहाँ पे नाम कॉपी कर देता हूँ। तो मुझे पता है फाइल डेस्कटॉप पे है, ठीक है? तो मैंने इसका पाथ डाल दिया। अब इस फाइल को, ये फाइल को, ये जो लाइन ऑफ कोड करती है क्या करती है? It converts the file into the object. ये क्या करेगी? इस जगह पे जाएगी, इस फाइल को ढूंढेगी और इसका क्या कन्वर्ट कर देगी? इसे ऑब्जेक्ट में, ठीक है? इसके बाद किसी फाइल पे जो मेनली ऑपरेशंस होते हैं दो ही होते हैं, ठीक है? एक होता है या तो फाइल को आप पढ़ते हो और एक फाइल को या उसमें लिखते हो। टू ऑपरेशंस आर पॉसिबल इन अ फाइल, यू ईदर ट्राई टू रीड द फाइल और यू वॉन्ट टू राइट समथिंग इन टू द फाइल। तो यहां मैं फाइल को पढ़ना चाहता हूँ, आई वॉन्ट टू रीड द फाइल। So what we do, if you want to read any file, you have to convert into the input stream. अगर आप किसी फाइल को read mode में open करना चाहते हो तो आपको एक class है जिसका नाम है input stream. इसका मैं एक object बनाता हूँ और यहाँ पे I'm going to create an object of input stream. ये कैसे बनता है? जो भी आपने फाइल का object बनाया है, you can pass it here. इसको यहाँ पे pass कर दो और ये क्या कर देगा आपका? उसको read mode में open करने के लिए तैयार है, ठीक है? तैयार है। अच्छा, इस लाइन में कोई एरर नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, यू कैन ट्रस्ट ऑन मी, इस लाइन ऑफ कोड में कोई एरर नहीं है, आपको दिख रही है? हाँ जी, मैं कह रहा हूँ कि इस जो मैंने लाइन लिखी है इनमें कोई एरर नहीं, दोनों लाइन में आपको कोई एरर दिख रही है? हाँ, हाँ जी, आपको जो एरर दिख रही है, अब मैं उस पर कर्सर ले आता हूँ। आप मुझ पर बिलीव करो कि जो दोनों लाइनें लिखी है इसमें कोई भी एरर नहीं है,
तो क्वेश्चन ये आता है कि रेड दिखा क्यों ना, अगर मैं रेड पे कर्सर ले आऊं क्या पढ़े, कोई पढ़ेगा मैसेज मेरे लिए? व्हाट इज द मैसेज हियर? अनहैंडल एक्सेप्शन टाइप फाइल नॉट फाउंड एक्सेप्शन. एग्जैक्टली, तो इसमें बोल रहा है वो एरर नहीं, ये एक स्पेशल तरह की एरर वो बोला है, अनहैंडल एक्सेप्शन टाइप फाइल नॉट फाउंड. अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे स्पेशली क्यों आ रही है ये जो एक्सेप्शन यहाँ पे आपको दिखा रहा है, ये आपको एक्चुअली एरर क्या दिखा रहा है कि जब आप इस कोड को रन करोगे तो ये बहुत इंटेलिजेंसी वाला काम कर रहा है. ये कह रहा है आपने फाइल इनपुट स्ट्रीम से एक फाइल को रीड करने का कोड लिखा है, लेकिन मान के चलिए अगर ये फाइल वहां पे नहीं मिली तो, मेरी बात समझ रहे हैं, अगर ये फाइल वहां पे नहीं मिली, मान लो मैंने कोड लिख दिया और पीछे से जाके किसी ने niharika.txt फाइल को क्या कर दिया, डिलीट कर दिया. अब फाइल डिलीट हो गई तो कोड को क्या, कोड को जब कोड चलेगा उसे फाइल मिलेगी? नहीं मिलेगी. जब फाइल नहीं मिलेगी तो कोड को क्या करेगा, ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट नहीं कर पाएगा. तो ये आपको एक एक्सेप्शन हैंडलिंग स्पेशल बता रखा है क्या, कि एक तो पहले आपने जो प्रॉब्लम पड़ी जिसमें आपके कोड में आप कोड लिखते थे कोई एरर नहीं दिखाएगा, लेकिन रन टाइम पे अगर प्रॉब्लम आई तो आपका प्रोग्राम फेल हो जाएगा. एक दूसरे तरह की एक्सेप्शन होती है जिसमें आप कोड लिखते हो और जावा का कंपाइलर वहीं पे आपको डाउट देता है, एक डाउट यानी एक इंटीमेशन देता है कि भाई आप कोड लिख रहे हो उसमें ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है, कोई जरूरी नहीं आए लेकिन आ सकती है. अगर ये फाइल मिल गई तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन नहीं मिली तो प्रॉब्लम आ सकती है. तो आपको बोल रहा है कि आप इसके लिए सोल्यूशन ले सकते हो. क्या सोल्यूशन ले सकते हो? दो सोल्यूशन दे रखे हैं, एड थ्रो क्लोज एंड सराउंड विद ट्राई. मेरी बात समझ गए कि इसमें भी प्रॉब्लम जरूरी नहीं आए, लेकिन प्रोग्राम रन करते वक्त प्रॉब्लम आ सकती है, जावा ने पकड़ लिया है, तो आपको बोल रहा है कि आप इसका सोल्यूशन ले सकते हो. मेरी बात समझ रहे हो? हाँ जी, यस. चलिए आपको इसका अगर नहीं समझ आया तो रियल एग्जांपल से बताते हैं. एक एग्जांपल लेते हैं, आप जब भी अपने घर से बाहर निकलते हो, तो बड़ी आदत होती है पेरेंट्स की ना, पेरेंट्स हम जिसको बोलते हैं टोकना, है ना, लेकिन वो टोकते नहीं है. वो टोकते नहीं है, वो एक्चुअली हमारे हमारे बारे में, हमारे हमारी भलाई के बारे में सोचते हैं. तो निकलते से कुछ ना बोलते, बेटा जा रहे हो एक काम करना, सड़क पे ध्यान से चलना, सड़क पे ये करना और किसी से फालतू बातें मत करना, ये करना, टाइम से घर आना. तो एक्चुअली वहां पे उसको ऐसे समझो उसको कि इसको बोलते हम चेक द एक्सेप्शन. इसको बोलते हैं चेक द एक्सेप्शन. चेक द एक्सेप्शन का मतलब आपने कोड लिखा, आपका जावा का कंपाइलर कुछ ऐसे ही बिहेव कर रहा है आपके पेरेंट की तरह. वो कह रहा है भैया जब आप इस कोड को रन करोगे हो सकता है फाइल ना मिले. तो ना मिले तो आपसे कह रहा है कि ना मिले, वो आपको इंटीमेट कर रहा है ताकि आपके दिमाग में आए एक काम करें, कोई ना कोई सोल्यूशन होना चाहिए. अब आपकी लाइफ में क्या, आप घर से बाहर निकल रहे हो, आजकल बड़ा कॉमन इंटीमेशन होता है क्या, आप घर से बाहर निकलते हो, पेरेंट्स कहते हैं बेटा बाहर लग रहा है बारिश का मौसम लग रहा है, तो एक काम करो अम्ब्रेला ले लो. वो कहते हैं अम्ब्रेला ले लो ताकि अगर बारिश होगी तो अम्ब्रेला को यूज कर लेना, भीगोगे नहीं और सेफली आ जाओगे. सही कह रहा हूँ? Yes. तो वो आपको इंटीमेट करते हैं, टोकते हैं कि भाई आप अम्ब्रेला ले लो और बारिश के चांसेस है तो आप अम्ब्रेला ले लो. अब आप यहाँ पे दो काम करते हो, अगर आप एक बहुत अच्छे बच्चे हो तो आप कहते हो यार पापा कुछ कह रहे हैं, मम्मी कुछ कह रही, कुछ तो बात होगी, एक काम करते हैं अम्ब्रेला ले लेते हैं. अगर अम्ब्रेला साथ में ले लेते हैं, अगर बारिश हो गई तो अम्ब्रेला खोल लेंगे, नहीं हुई तो बिना खोले वापस आ जाएंगे, लेकिन दोनों केस में क्या होगा, भीगेंगे नहीं हम. सही कह रहा हूँ? Yes. और एक होते हैं खराब टाइप के बच्चे, वो क्या कहते हैं जैसे पीछे से टोका बेटा बारिश हो सकती है, तो आप बोलोगे अरे पापा मम्मी तो ऐसे ही बोलते रहते हैं, जब घर से निकलो टोक देते हैं. मतलब उन्होंने अपना काम किया लेकिन आपके पास दो सोल्यूशन थे, उन्होंने आपको टोका, आपने पहला कि आपके पास सोल्यूशन है कि उनको इग्नोर कर दो कि भाई यार ठीक है तो बोलते रहते मैं तो ऐसे ही निकलूंगा. दूसरा क्या था कि उन्होंने आपको इंटीमेट किया तो आपके दिमाग में आया यार ये जब बोल रहे हैं तो कोई ना कोई क्या करे, उसके लिए क्या लेके चले, प्रिकॉशन. मेरी बात समझ रहे हैं? यस. तो अब देखो पहला एग्जांपल, जब आप इसमें ये वाला सोल्यूशन इस्तेमाल करोगे एट थ्रोस, मतलब आपने अपने पापा की बात को इग्नोर कर दिया. ये देखो मैं थ्रोस करूंगा, थ्रोस करने से आपके प्रोग्राम में आगे इसने एक सिंटेक्स में ऐड कर दिया फाइल नॉट फाउंड थ्रोस, मतलब अगर फाइल ना मिले तो आप क्या करो एरर आने दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता एरर आने दो. तो आपको दोनों सिनेरियो चला के दिखाता हूं. तो यहां पे भी सिनेरियो चला, आपको सिनेरियो चलाने के लिए यहाँ पे भी सेम काम करते हैं ना, कैसे पता चलेगा प्रोग्राम सही से चल रहा है कि नहीं चला, तो यहाँ पे भी स्टार्टिंग लाइन ये लिखते हैं और यहाँ पे एंडिंग लाइन ये लिखता हूं, आप देखना प्रोग्राम आपका चलता है कि नहीं चलता. तो मैंने यहाँ पे दो लाइनें लिखी है, अब प्रोग्राम को चला रहा हूं. पहला
could not try save if the problem is in. इसमें मैंने कुछ ऐसा यूज कर दिया है, कह रहा करेक्टर मिल रहा है. अब इसको रन करते हैं. अरे ये क्या आ रहा भाई, सम का कैन नॉट बी मैप यूजिंग दिस इज सपोर्टेड बाय ये. चलो ये लाइन भी चली और ये लाइन भी चली, इसका मतलब इनके बीच की लाइनें तो चली होंगी, सही कह रहा हूं? अगर ये लाइन चली प्रोग्राम स्टार्ट और प्रोग्राम एंड, तो उसका मतलब बीच की लाइन भी चली होंगी. यस सर. अब देखते हैं सिनेरियो क्या था, कि चूंकि आपकी फाइल थी तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है. अब एक काम करते हैं, आपने सॉल्यूशन यही लिया है कि चलो इग्नोर कर दो पापा की बात, तो इस समय एक्चुअली क्या हुआ, बारिश नहीं हुई, आप गए कोड चलाया, बारिश नहीं हुई क्योंकि फाइल थी, समझो बारिश नहीं हुई यानी कोई प्रॉब्लम नहीं थी. लेकिन अगर ये सिनेरियो होता कि पीछे से बारिश हो जाती, मैं इस निहारिका फाइल को कर देता हूं डिलीट, कोड वही है, इस बार कोड को चलाता हूं, ध्यान से देखना क्या हुआ, स्टार्ट हुआ बट एंड नहीं. इसलिए नहीं हुआ क्योंकि आपके पेरेंट्स ने बोला था कि भाई छाता ले जाओ, आप नहीं ले, और इस बार हो गई बारिश, बारिश मतलब आपकी फाइल वहां थी नहीं, तो आपका प्रोग्राम इसी लाइन पे क्या हो गया, टर्मिनेट, और आगे तक गए नहीं. गेटिंग माय पॉइंट? यस. तो ये वाली एक्सेप्शन जब आपको आपका प्रोग्राम टोकता है, रोकता है कि भाई आप बिना इसके आगे बढ़ ही नहीं सकते, आपको रोकेगा बल्कि आपको बढ़ने नहीं देगा, आपसे बोलेगा, पेरेंट्स से कहते भी हैं जब वापस आते हो ना भीग के, तो पेरेंट्स एक चीज क्या कहते हैं, बोला था मैंने भीग जाओगे, नहीं सुनी ना मेरी, तो आप भी नहीं मुंह से बोल पाते हो, आप मुंह से नहीं बोल पाते हो, क्यों नहीं बोल पाते हो, क्योंकि आप कहते हो हाँ यार टोका तो था. तो यहाँ पे भी आप जावा कंपाइलर से शिकायत नहीं करोगे, वो कहेगा कि देखो आप अगर इस लाइन को हटा दो, इस लाइन को देखो ये आपको बढ़ने नहीं दे रहा है, क्योंकि आपके पास एक प्रूफ रख रहा है, क्या प्रूफ रख रहा है, आपको यहाँ एरर दे रहा है, कह रहा है मैं रेड लाइन है, मैं आपको चलाने ही नहीं दूंगा, आपको एक सोल्यूशन लेना है, सोल्यूशन मतलब आप अगर मुझे बोल रहे हो हटो जाने दो, तो भी मैं मान के चल रहा हूँ कि आपने मुझसे जानबूझ के बोला है, एट थ्रो मतलब मुझे नहीं सुनना आपकी, अगर नहीं सुनना है तो जिम्मेदार कौन है, कोड खुद. और अगर सराउंड में ट्राई कैच करते हो तो आप बोलते हो कि मैं आपकी बात सुनता हूं और प्रिकॉशन लेके चलता हूं, तो देखो कैसे करेंगे, थ्रोस किया तो आपने देखा ना क्या हुआ, कोई फर्क नहीं पड़ा, प्रोग्राम जैसे लिखा था वैसे ही लिखा रहा, अगर फाइल मिली तो कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं मिली तो प्रॉब्लम, क्लियर है? Yes. दूसरा सोल्यूशन, पापा मम्मी ने बोला, मैंने कहा चलो सोल्यूशन लेते हैं, कैसे, तो यहाँ पे सेम काम करते हैं, अगर मैं सराउंड ट्राई कैच वाला ऑप्शन लेता तो देखो अपने आप क्या करेगा, जिस लाइन में जावा को लग रही प्रॉब्लम आ सकती है उसको उसने किस में डाल दिया, ट्राई ब्लॉक में, और उसके अगेंस्ट आपको क्या बना के दे दिया, कैच बना के दिया. Yes. तो अब देखो, अब यहाँ पे आप अच्छे अच्छे बच्चों की तरह आपने बात मान ली, आपने कहा चलो भाई अगर फाइल नहीं मिली तो मेरा प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं हुआ, कंट्रोल मेरा यहाँ पे आ जाएगा, तो जो भी कुछ मुझे करना है मैं कर लूंगा, यानी अगर बारिश हुई तो कैच में मैं छाता खोल लूंगा, और अगर बारिश नहीं हुई तो ट्राई के बाद कैच में जाऊंगा, नहीं आगे की लाइन चलाऊंगा. तो देखो अभी मैं कोई सोल्यूशन नहीं दे रहा हूँ, लेकिन कैच का फायदा क्या है, क्या देखना कि आपका प्रोग्राम रुक के आगे नहीं बढ़ा, बढ़ा प्रोग्राम, तो यहाँ पे आपका ट्राई और कैच दो तरह के सोल्यूशन होते हैं एक्सेप्शन हैंडलिंग में. ये एक तो होता है इग्नोर, इग्नोर का मतलब एड थ्रोस, और दूसरा होता है ट्राई कैच. अगर आपको हैंडल करना है तो उस ट्राई कैच में डाल दो जो भी सोल्यूशन डालना है, सोल्यूशन कुछ भी हो सकता है. सोल्यूशन मैं ये भी कह सकता था कि ये रेड कलर का जो मैसेज है अच्छा नहीं लग रहा है, आप अच्छा से एक मैसेज दे दो, है ना, ये देखो मैं मैसेज देता, योर फाइल डू नॉट एग्जिस्ट सो आई एम प्रोसीडिंग with the rest of the code. जो भी आप लिखना चाहो, मतलब कुछ मैसेज अच्छा लगता है, आप देखो प्रोग्राम चलेगा कितना अच्छा लगेगा, ये देखो तो आपका प्रोग्राम टर्मिनेट भी नहीं हुआ, कितना सुंदर लग रहा है, प्रोग्राम स्टार्ट, उसने बोला आपको मैं आपकी फाइल एग्जिस्ट नहीं करती, मैं प्रोसीड कर रहा हूँ. अच्छा अब देखो सिनेरियो क्या आता है, वही जो सिनेरियो बताया था, अगर ये फाइल एग्जिस्ट करती मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, यहाँ पे फाइल आ गई निहारिका की, कोड वही है. अब देखना क्या ये वाली लाइन आपकी चलेगी, नहीं चलेगी, ये वाली लाइन चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, क्योंकि देखो फिर से वही वाली बात है, मैं रन करता हूं आपको दिखाता हूं, आप यहाँ पे आए, ये लाइन प्रिंट हुई, इस फाइल पे गए, इस समय फाइल मिल गई, ऑब्जेक्ट बन गया, ऑब्जेक्ट बन गया, तो जब कोड यहाँ ट्राई वाली लाइन पे आया तो उसे कोई प्रॉब्लम ही नहीं मिली, प्रॉब्लम नहीं मिली तो मैंने क्या बोला, जब बारिश नहीं हुई तो कैच में नहीं जाएगा, तो आपका कंट्रोल यहाँ से सीधा कहाँ जंप कर गया, अगली लाइन, ठीक है? Yes.
तो ये वाली जो एक्सेप्शन है जहां पे आपका जावा कंपाइलर आपको रोकता है, इसी को बोलते हैं चेक द एक्सेप्शन। चेक मतलब क्यों बोलते हैं, चेक मतलब जावा का कंपाइलर इसे क्या कर रहा है, चेक कर रहा है, आपके कोड लिखते ही चेक कर रहा है। मेरी बात समझ गए? Yes. और इसीलिए इसको एक और नाम से जानते हैं, कंपाइल टाइम एक्सेप्शन। मतलब ये एक्सेप्शन वो है जो कंपाइल टाइम पे ही आपको पता चल जाती है कि ऐसी एक्सेप्शन आ सकती है। और दूसरी कैटेगरी मैंने आपको बताई थी क्या, अनचेक्ड और रन टाइम। तो अनचेक्ड में आपने देखो क्या किया, अनचेक्ड में क्या किया, आप कोड लिख रहे हो, आप कोड लिख रहे हो तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं बता रहा है, उसे कोई डाउट ही नहीं हो रहा है, मतलब आपको जावा का कंपाइलर कोई भी इंटीमेशन नहीं दे रहा है, कोई इंटीमेशन नहीं दे रहा है कभी प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन जब कोड चल रहा है तो प्रॉब्लम अगर आनी होगी तो आ जाएगी, लेकिन कंपाइल टाइम पे कोई भी आपको फोर्स नहीं कर रहा है। मेरी बात समझ गए? यस सर। तो यहाँ पे अगर आपको करना है तो आपको खुद डिसीजन लेना है। ये देखो मैं यहाँ पे अगर ये कोड लिखता हूँ सी इक्वल टू ए डिवाइड बाई बी, कोई मुझे नहीं रोक रहा है, कोई मुझे बता ही नहीं रहा है कि इसमें प्रॉब्लम आ सकती है, जबकि फैक्ट ये कि इसमें प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ पे मैं इसको बंद करके ये चला के ये देखो, अब प्रॉब्लम कब आई, प्रॉब्लम आती है रन टाइम पे। क्यों रन टाइम पे आती है प्रॉब्लम, क्योंकि रन टाइम प्रॉब्लम तो यहाँ पे भी रन टाइम पे आती है ना, लेकिन क्या होता है इसका इंटीमेशन आपको कंपाइल टाइम पे मिल जाता है, यहाँ पे इंटीमेशन नहीं मिल रहा है ना। अब इंटीमेशन नहीं दे पा रहा है तो ऐसी एक्सेप्शन को देते हैं अनचेक्ड और रन टाइम एक्सेप्शन। तो देखो मैं यहाँ पे देखो सिनेरियो सेम है, अगर बी का नंबर यहाँ पे टू है तो प्रॉब्लम नहीं है, ए डिवाइड बाई बी करेगा तो डिवाइड हो जाएगा, लेकिन जब किसी नंबर को जीरो से डिवाइड करते हैं तो जावा में एक्सेप्शन थ्रो करता है। ये देखो मैंने चलाया, चल गया। अगर इसकी वैल्यू जीरो होती तो देखो कोई इंटीमेशन नहीं दे रहा, इसके पकड़ पा रहा है कि बी की वैल्यू जीरो है, नहीं, वो तो क्या करेगा रन करते वक्त इसे फेल कर दे। तो हमें करना क्या है, हमें करना है कि जो आपकी अनचेक्ड एक्सेप्शन होती है इनके लिए हमारे पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए कब कब आती है, तो आपके एक्सपीरियंस आएंगी और जब आएंगी तो आप समझ जाओगे देखो भाई कोड ये 28 नंबर पे एरर दे रहा है, तो इसको क्या करो, इसका मतलब इसको क्या करो, खुद हैंडल करना। तो इसका एग्जाम्पल अगर याद रखना है तो बताओ क्या बताया एग्जाम्पल क्या है। फॉर एग्जाम्पल एक ऐसा बच्चा जिसके कोई पेरेंट्स नहीं है, आई एम टेकिंग द एग्जाम्पल ऑफ एनी ऑर्फन, कोई ऐसा अनाथ बच्चा है, वो बेचारा क्या करेगा, उसे तो डिसीजन कब लेना है, खुद लेना है, घर से बाहर निकलना है, उसे खुद पता होना चाहिए कि बारिश आएगी तो करना है क्या। गेटिंग माई पॉइंट? यस। तो ये देखो ये जब प्रोग्राम लिख रहे हैं तो बेचारा खुद क्या करेगा, इसे पता है कि इसमें प्रॉब्लम आएगी तो खुद अपने हाथ, कोई इसे बोल नहीं रहा है, कोई फोर्स नहीं कर रहा है, खुद ही बेचारा लिख रहा है कैच लिखो वरना कोड फट जाएगा। तो बेचारा खुद इंतजाम कर रहा है कि मैं बाहर निकलूंगा प्रॉब्लम आ जाएगी तो क्यों ना मैं सोल्यूशन लेके चलूं। तो देखो यहाँ पे आपको रेड कलर का एरर नहीं आया, देखो जैसे यहाँ पे अगर मैं हटा रहा हूँ तो रेड कलर का एरर आ रहा है जो आपको बोल रहा है, दोनों में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करो, यहाँ पे नहीं आ रहा है, यहाँ आपको खुद करना है। समझ में आया? यस यस सर। ये आपकी जो ये वाली एक्सेप्शन होती है, ये वाली जिसमें आपका इंटीमेशन मिलता है वो होती है चेक्ड, जिसमें इंटीमेशन नहीं मिलता है उसको बोलते हैं अनचेक। तो सबके अपने अपने एग्जाम्पल होते हैं, तो एक एग्जाम्पल यहाँ पे मैं देता हूँ कि जो आपकी ये वाली एग्जाम्पल है जब डिवाइड बाई जीरो करते हैं तो इस एक्सेप्शन को क्या बोलते हैं, अर्थमेटिक। तो अर्थमेटिक एग्जाम्पल किसका है, अनचेक्ड का। अर्थमेटिक एग्जाम्पल किसका है, अनचेक्ड। तो आपसे कोई पूछा अनचेक्ड एक्सेप्शन का एग्जाम्पल बताओ, आप बोला था अर्थमेटिक एक्सेप्शन, ठीक है। और एग्जाम्पल बताता हूँ, आपने एरे पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? Yes. देखो एरे दिखाता हूँ, अगर मैं एक एरे बना दूं int arr बनाता हूँ, ये देखो एरे, और आपके लिए एरे का साइज दे रहा हूँ जानबूझ के न्यू इंट, और मैंने इसका साइज दे दिया आपका मान लो दो, कितने एलिमेंट स्टोर कर सकते हैं इसमें, दो। मैं देखो इसमें जानबूझ के स्टोर कर रहा हूँ क्या ए आर आर, और इसमें इंडेक्स दूंगा टू, टू का मतलब एरर देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, देखा मैं यही चेक कर रहा था, आप लोग कंफ्यूज हो गए, अरे यहाँ पे साइज होता है दो, तो इंडेक्स होती है जीरो और वन, इंडेक्स क्या बनती है जीरो। अब दो इंडेक्स नाम का तो कोई, दो इंडेक्स नाम का कोई एलिमेंट होगा नहीं। अब देखो मैं कोड चलाऊंगा, देखना क्या होगा, क्या हुआ कोड में, क्या एरर आई मुझे बताना, एरे इंडेक्स आउट ऑफ, क्या इंडेक्स आई कि आपका एरे का जो आपने इंडेक्स किया ये इंडेक्स क्या है, आउट ऑफ वन। तो ये दूसरा एग्जांपल, आप कोड कर रहे हो, कोड में लिख रहे हो कि एरे का साइज दो है, यहाँ लिख रहे हो एरे का दो क्या, यहाँ पे तीन लिख दो, चार लिख दो, पांच लिख दो, प्रॉब्लम यहाँ पे आपको पकड़ ही नहीं पा रहा है, ये पकड़ ही नहीं पा रहा है प्रॉब्लम, प्रॉब्लम कब आ रही है, जब कोड को चला रहे हो। तो ये एग्जाम्पल किसका हुआ, अर्थमेटिक एक्सेप्शन किसका एग्जाम्पल हुआ, इंडेक्स ऑफ द बाउंड
किस कैटेगरी में? अनचेक। तो आपको याद रखना इंटरव्यू के लिए कि दो तीन एग्जांपल पता होने चाहिए। अनचेक का एग्जांपल देना, एक तो देना अर्थमेटिक एक्सेप्शन, एक देना एरे इंडेक्स आउट ऑफ। तो इसको भी अगर हैंडल करना है तो क्या करना चाहिए था, इसको भी ट्राई कैच में डालना चाहिए था। अब देखो यहाँ पे आपके राहुल का क्वेश्चन देता हूँ। राहुल दो चीज है, या तो ट्राई कैच इसका अलग बना लो, ठीक कह रहा हूँ? यस यस। ये देखो, या तो इसका ट्राई कैच देखो अलग से बना लो, मतलब इसकी प्रॉब्लम अलग सॉल्व कर लो, इसकी अलग। देखो दोनों की प्रॉब्लम आप अलग सॉल्व कर लो, ऐसे भी काम हो जाएगा। या आप एक काम कर सकते थे क्या, अगर कभी कभी आपको लगता है इस कोड के फ्लो में ये कोड एक ही ट्राई में लिख सकते हैं तो कैच भी एक साथ लिख सकते हैं। कैसे? देखो ये ट्राई अलग लिखने की जगह अगर मुझे ये कोड में इसी ट्राई के अंदर लिख सकता, मेरे बात ध्यान से सुनना, इस ट्राई के अंदर मैंने यहाँ कोड लिख दिया yes, तो आप क्या कर सकते हो, कैच एक साथ कैच लगा सकते हो। क्या, ध्यान से देखना, जब आपने ट्राई ये लगाया तो आपका एक ही कैच दोनों को हैंडल करेगा। अगर इसमें प्रॉब्लम आई या इसमें प्रॉब्लम आई, दोनों किसमें कंट्रोल कहां जाएगा, यहां। मेरी बात समझ गए? Yes, yes. अब यहां पे स्पेशली एक चीज बताता हूं आपको, क्या जब आपका यहां पे एक्सेप्शन, किसी ने पूछा नहीं कि सर यहां पे एक्सेप्शन क्यों लिखते हैं, यहां पे एक्सेप्शन क्यों लिखते हैं, ये एक्सेप्शन है क्या, ये देखो इसको दिखाता हूं, ये क्लास है, ये देखो। तो एक्सेप्शन क्यों लिखते हैं मैं बताऊं, जावा में मैंने बोला है ना हर चीज किससे ट्रीट होती है, ऑब्जेक्ट के फॉर्म में, क्लास के फॉर्म में। तो जब कोई प्रॉब्लम आपको, जो प्रॉब्लम दिखती है ना रेड कलर से आ रही, कोई प्रॉब्लम दिखाई कैसे देती है, जावा इसे कैसे प्रेजेंट करता है एज ए ऑब्जेक्ट। अच्छा, हर एक्सेप्शन के लिए अलग अलग। यहाँ पे एरे इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड क्यों दे रहा है मैं बताऊं, क्योंकि एक्सेप्शन एक जनरल क्लास है। एक एक्सेप्शन क्या, एक जनरल क्लास है। एक्चुअली जब एक्सेप्शन थ्रो होती है तो अकॉर्डिंग टू द एक्सेप्शन वो क्लास का ऑब्जेक्ट थ्रो करता है। ऑब्जेक्ट थ्रो मतलब ऑब्जेक्ट दिखाता है। अगर मैं यहाँ पे कोड यहाँ से हटाता हूँ, ध्यान से देखना, यहाँ पे कोड यही रहने दो, यहाँ पे एक्चुअली एक्सेप्शन की जगह जानते हो क्या लिखना चाहिए, ये एरे वाली है तो यहाँ क्या लिखना चाहिए था पता है, यहाँ लिखना चाहिए था एरे आउट ऑफ इंडेक्स। क्या लिखना चाहिए था, एरे, मेरी बात समझ रहे, क्या लिखना चाहिए, जिस तरह की एक्सेप्शन उस तरह का कैच ब्लॉक में क्या लिखते हैं, नाम। समझ गए? yes. यहाँ पे आपकी अर्थमेटिक वाली थी तो यहाँ एक्सेप्शन नहीं, यहाँ लिखना चाहिए अर्थमेटिक एक्सेप्शन। देखो कोड वैसे ही चलेगा, बस होता क्या है कि जब आपको एक्सेप्शन के बारे में नहीं पता है, मान लो पता ही नहीं आपको, आपको याद ही नहीं आ रहा है, क्या करें, तब क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, एक्सेप्शन केवल इतना लिख दो, आपका काम हो जाएगा। लेकिन बेस्ट तरीका क्या होता है, जो एक्सेप्शन जिस टाइप की है वहां पे वो लिखो। समझ में आया? Yes. Yes, sir. अब इसका फायदा क्या है कि आपको अगर इन दो एक्सेप्शन को एक साथ कंबाइंड करना है तो आप जब से चाहते हो कि अगर मैंने कोड यहाँ लिख दिया होता, देखो ध्यान से देखना, ये कोड मैं यहां लिख देता हूं, अब देखना प्रॉब्लम क्या आएगी, थोड़ी देर के लिए इसको कमेंट कर देता हूं। दोनों एक्सेप्शन लिखी मैंने, पहली एक्सेप्शन एक काम करता हूं, पहला एक्सेप्शन ऐसा करता हूं कि केवल इसमें प्रॉब्लम आए, किसमें, इसमें, तो यहां पे मैं इसको करता हूं, यहां पे इसको जीरो ही रखता हूं ताकि इसमें प्रॉब्लम ना आए। किसमें प्रॉब्लम आएगी, लाइन नंबर 36 में प्रॉब्लम आएगी, 36 में, यस सर, ठीक है। देखो कंट्रोल कहां पे गया, यहां पे गया कि नहीं गया, हाँ जी। अब एक काम करते हैं, लाइन नंबर 36 की ऐसा करते हैं कि वहां पे एरर ना आए, इसको 2 कर दिया और यहाँ पे इसको कर दिया 6। अब देखना कंट्रोल में एरर कहाँ जाती है, 37। आपने यहाँ पे किया 37 पे कंट्रोल आया, तो कंट्रोल लेकिन गया कहाँ, कंट्रोल आपका अर्थमेटिक एक्सेप्शन के अंदर गया नहीं गया, क्योंकि अब आपने ये बताया कि इसके इस ब्लॉक का काम क्या है, किस तरह की एक्सेप्शन को हैंडल करना, अर्थमेटिक ही। अगर आपने इसमें एक्सेप्शन लिखा होता तो हर तरह की एक्सेप्शन को हैंडल कर लेता, ये मेरी बात समझ रहे हैं? Yes, sir. Yes. अगर आपने यहाँ, लेकिन इसका एक ड्रॉबैक है, ये तो वही बात हो गई क्या कि आपके घर में बिजली नहीं आ रही प्रॉब्लम है और आपके घर में पानी नहीं आ रहा। अगर आपके घर में बिजली नहीं आ रही तो भी आप जा रहे हो प्रधानमंत्री के पास, और आपके घर में पानी नहीं आ रहा है तो भी जा रहे हो आप प्रधानमंत्री के पास, या ऐसा कह लो आपके घर में बिजली नहीं आ रही तो भी आप बिजली डिपार्टमेंट में जा रहे हो कंप्लेंट करने, और पानी नहीं आ रहा है तो भी कहां जा रहे हो, बिजली डिपार्टमेंट के पास। जिसकी प्रॉब्लम उसी के पास जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, yes. तो देखो करते क्या है, अब देखो सोल्यूशन इसका बेस्ट क्या है।
आप यहाँ पे अगर आपकी एक्सेप्शन अर्थमेटिक है तो एक अर्थमेटिक का ब्लॉक बनाओ और इसी के बाद एक कैच और अलग से लगा सकते हो। आपको एक अलाउ है कि आप मल्टीपल कैच लगा सकते हो। और यहाँ पे कौन सा कैच लगाओगे? एरे इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड। अब देखो फायदा क्या है, फिर से वही फनी एग्जांपल, मैं कोड चलाऊंगा, अपनी अपनी जगह पे लोग जाएंगे। पहले प्रॉब्लम क्रिएट करता हूँ एरे वाली, इसमें प्रॉब्लम है। तो देखा कंट्रोल कहाँ जाएगा, खुद देखना कंट्रोल कहाँ गया, क्योंकि इसको जो प्रॉब्लम आई इसके हिसाब से बेस्ट मैच यहाँ था। अब मैं फनी एग्जांपल क्यों बोल रहा हूँ, इसलिए कि ये प्रॉब्लम है वाटर डिपार्टमेंट की, तो वाटर डिपार्टमेंट के पास ही सोल्यूशन के लिए पहुंचा ये वाला क्या है, ये हैंडल कर रहा है। अब प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में, यानी पहले वाले कोड में, इसको सही कर देते हैं और इसको बी को करते हैं जीरो। अब प्रॉब्लम किस में, लाइन नंबर 36 में, सही कह रहा हूँ? Yes, अब देखो इसमें जब प्रॉब्लम आएगी तो चूंकि आपने अलग अलग बता रखा है भाई इसकी प्रॉब्लम का सलूशन यहाँ है, तो कंट्रोल यहाँ पे जाएंगे। वेरी गुड, यू गाइस आर ऑसम। ठीक है, तो आपने दोनों को सेग्रीगेट कर दिया। अगर आप एक साथ कर दोगे तो भी काम हो जाएगा, लेकिन पता नहीं चलेगा ना कि किसकी प्रॉब्लम है और पहुंचे एक ही जगह। मेरी बात समझ गया? अगर आपकी बहुत मजबूरी हो कि आप नहीं जानते हो तो एक सलूशन ये भी है। आपको मान लो अभी मैंने दो एक्सेप्शन बताई, हो सकता है इसमें और भी एक्सेप्शन होती और कोड लिखा। जब आपको ना पता हो तो एक लास्ट में सोल्यूशन होता है कि कैच में लास्ट में कैच ब्लॉक क्या डाल सकते हैं जिसमें लिख दो एक्सेप्शन। अब फायदा क्या होगा, कुछ ऐसे आपकी मान लो जो प्रॉब्लम थी वो उससे रिलेटेड नहीं है तो कंट्रोल यहाँ नहीं जाएगा, इससे रिलेटेड नहीं है तो यहाँ कंट्रोल नहीं जाएगा, और जब इन दोनों से रिलेटेड नहीं तो यहाँ जाएगा। एक्चुअली आप ऐसे समझ सकते हो कि ये काम करता है इफ इफ और ये काम करता है एल्स की तरह, समझे? Yes. तो आपकी प्रॉब्लम अगर अर्थमेटिक हुई तो कंट्रोल यहाँ जाएगा, कहीं और नहीं जाएगा। एरे आउट ऑफ इंडेक्स हुई तो यहाँ जाएगा। अगर इन दोनों से रिलेटेड नहीं कोई भी हुई जो आपको पता ही नहीं है तो आपने लास्ट ये लिख दिया, कंट्रोल कहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा। कम से कम आपका प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं होगा, समझे? Yes. तो ये फायदा होता है, ये है रहा है कि आप यहाँ भी लगा सकते हो, ये है रहा है कि यहाँ भी लगा सकते हो, चाहे चेक दो चाहे अनचेक। Getting my point? Yes. हाँ जी क्लियर है, तो ये yes, आपका चेक डन। हाँ जी क्लियर है। Yes. चलिए अब इसके साथ एक फैसिलिटी दी गई है और इंटरव्यू का क्वेश्चन भी है, वो कहते हैं कि ट्राई बिना कैच के हो सकता है, तो एक्चुअली पहला आंसर आप ऐसे देना कि सर ट्राई जो है कैच के बिना नहीं हो सकता, तो आपके चेहरे को घूर के देखेगा। ठीक है, तो जैसे ही घूर के देखे तो आप जवाब देना सर ट्राई कैच के बिना नहीं हो सकता, लेकिन उसके लिए कंडीशन है कि ट्राई आप लगाना चाहते हो तो कैच नहीं लगाना चाहते हो कोई बात नहीं, उसकी जगह एक और ब्लॉक आता है जिसका नाम है फाइंड। क्या नाम है? फाइंड। गेटिंग माय पॉइंट? यस सर। फाइन, अब एक्चुअली फाइनली इसलिए नहीं बनाया गया था, फाइनली का पर्पस क्या था मैं बताता हूँ। अच्छा आप मुझे बताना, अगर आपके इस ट्राई वाले कोड में कोई प्रॉब्लम आई तभी आपका कंट्रोल कहाँ जाएगा, कैच में जाएगा कि नहीं जाएगा? अगर इन इस लाइनों में कोई प्रॉब्लम नहीं आई तो क्या किसी भी कैश में जाएगा? नहीं, नहीं जाएगा। तो अगर आपके उसमें कोई ऐसी लाइन लिखी है जो आप चाहते हो कि आपके में एरर आए या ना आए, एरर आए या ना आए, लेकिन वो लाइन जरूर चले, जरूर चले। ठीक है, तो मैं लिख भी रहा हूं जरूर चले, ऐसा कोड जो आप चाहते हो कि 100% चले, एक्सेप्शन आए या ना आए, तो उसके लिए एक स्पेशली ब्लॉक बना रखा है। क्या? उसका नाम है फाइनली ब्लॉक, FINALLY। आप इस फाइनली ब्लॉक के अंदर जो भी कोड लिख दोगे वो 100% चलेगा। देखो यहां मैंने लिख दिया ये, ठीक है। अब ध्यान से देखना, आपके में अभी जो एक्सेप्शन आ रही कौन सी आ रही, डिवाइड बाय जीरो आ रही है, है ना? ये है ना B0। Yes. तो देखना ये कोड चलता है कि नहीं चलता, सिर्फ ये देखना, डिवाइड बाय जीरो तो चलेगा, लेकिन ये भी चल रहा है कि नहीं चल रहा है? Yes. अब दूसरी प्रॉब्लम करते हैं, अर्थमेटिक को हटा के कर देते हैं एरर इंडेक्स ऑफ बाउंड, देखना चलता है कि नहीं। तो आप देखना जो एक्सेप्शन वाला केस तो है वो तो चलेगा, लेकिन फाइनली हर केस में चलेगा, चल रहा है? अब दोनों की प्रॉब्लम हटा दो, दोनों में कोई प्रॉब्लम नहीं करते हैं, तब देखना दोनों कैच कोई भी नहीं चलेगा लेकिन फाइनली फिर भी चलेगा, चला कि नहीं चला? चला। तो आपको कैच फाइनली ब्लॉक का क्या इस्तेमाल है कि अगर अपने कोड में
आप कोई ऐसी लाइन ऑफ कोड लिखना चाहते हो जो चाहे जो हो जाए, आसमान हिल जाए, धरती हिल जाए, लेकिन चले, तो वो कहाँ लिखना चाहिए? फाइनली में. कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए चलेगा. तो इसका बेनिफिट कुछ लोग लेते हैं गलत तरीके से. क्या, अगर आप, चूंकि ये कोड तो 100% चलेगा, तो लोग क्या करते हैं, जावा ने बोला कि अगर आप चाहो तो ट्राई के साथ कैच मत लगाओ, लेकिन कम से कम क्या लगा दो, फाइनली. तो देखो, अगर मैं कैच को हटा भी दूं तो उसको प्रॉब्लम नहीं होती. ये कोई अच्छा सोल्यूशन नहीं है, लेकिन ऐसा क्यों किया गया, लॉजिकली बता रहा हूँ. उसे पता है कि कंट्रोल यहाँ तो आएगा, तो आप इसका सोल्यूशन कैच की जगह किसमें दे दो, फाइनली. लेकिन ये अच्छा सोल्यूशन नहीं है. क्यों? जिसकी प्रॉब्लम, आपका जो प्रॉब्लम सॉल्व करने का जो तरीका था, वो कैच का अपना डिपार्टमेंट था. ये तो फाइनली फिर से क्या बोल दिया आपने कि भाई कुछ भी ना हो, फाइनली ये आ जाओ, है ना. ये मतलब वही होता है घर में कि अगर आपने कितने भी, हाँ जी, शॉर्टकट हो गया कि आपने बोला ना, आप ये बोलते हो ना, चलो कुछ भी नहीं है, चलो ये तो कर ही लेंगे. जैसे हम क्या बोलते हैं कि घर में हम क्या करते हैं, अब खासकर फीमेल्स क्या करती हैं, अपने हस्बैंड से बोलती है चलो मूवी देखने जाते हैं, और ये आते, वो कहेंगे यार तुम आओगी थक जाओगी, खाना नहीं बनाओगे. वो कहते हैं घर में सॉस बटर रखती है, वैसा क्या, फाइनली ये तो खा ही लोगे और सो जाओगे, ठीक है. तो वो एक अच्छा सोल्यूशन नहीं होता है. क्यों? अगर भूख लगी है, मूवी देखने गए, तो जाहिर सी बात है आज मन होगा कुछ साउथ खाने का, नॉर्थ खाने का, लेकिन आप क्या बोलते हो, ये लो फाइनली. तो ये फाइनली बहुत, वैसे देखा जाए तो फाइनली एक सोल्यूशन नहीं. फाइनली कब इस्तेमाल होना चाहिए, वाकई जब क्या हो, जो काम हमें 100% करना ही है. जैसे घर में हम कुछ भी खाना खाएं, लास्ट में पानी तो पियेंगे ना, तो पानी कहाँ पीना चाहिए, फाइनली ब्लॉक. गेटिंग माई पॉइंट? यस. खाना चॉइस का सबको अपने अपने खाना चाहिए, है ना. नॉर्थ वाले को नॉर्थ, साउथ, पानी कोई नहीं बोलेगा कि चलो एक काम करो साउथ का पानी चाहिए, नॉर्थ का पानी, सबको वही चाहिए. तो इसीलिए यहाँ पे इसको, अपार्ट फ्रॉम द फनी थिंग, now what is the use of finally, whenever you are writing code in your exception handling, catch will only be executed when there will be problem in the try block. If you want to execute any code 100% apart from this, that whether the error is coming in the try block or not, you should write your code in the catch block. Interview ka question hai ki try catch, catch jo hai, try catch ke bina ho sakta hai? Yes, ho sakta hai. Agar hum kya lagate hain? Finally. Dekho, main code chalata hun. Getting my point? Chal raha hai? ठीक है. तो आपने एक्सेप्शन हैंडलिंग में आज क्या क्या पढ़ा इंटरव्यू का पर्पस से, कि पहले तो दो तरह की एक्सेप्शन होती है, चेक्ड और अनचेक्ड होती है. चेक्ड वो होती है जिसको आपका कोड करते वक्त वो पकड़ ले, आपका कंपाइलर उसे चेक कर ले. इसे उसका नाम ही चेक दिया गया है कंपाइलर के रेस्पेक्ट में, कि कंपाइलर उसे चेक कर लेता है, पकड़ लेता है कि देखो इसमें प्रॉब्लम आ सकती है. तो होती है चेक, जिनको ना पकड़ पाए उनको कहते हैं अनचेक्ड, जिसको चेक्ड होती है उन्हीं को कंपाइल टाइम बोलते हैं, जो अनचेक्ड होती है जिनको नहीं पकड़ पाए तो रन टाइम पे फटेगा कोड, दैट इज कॉल्ड रन टाइम. ठीक है. ट्राई इसको हैंडल करने के लिए ट्राई कैच लगाते हैं. ट्राई कैच लगाना चेक्ड में, आपका चेक्ड में तो आपको फोर्स करेगा तो आपको करना ही है, अनचेक्ड में आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसे लगाना. इसके बाद आप चाहो तो मल्टीपल प्रॉब्लम्स को एक साथ हैंडल कर सकते हो, समथिंग लाइक दैट. दिस इज कॉल्ड ट्राई कैच लैडर. ये ट्राई कैच का लैडर ही तो है, एक ट्राई फिर कैच कैच कैच, और फाइनली आपका तब यूज करना है जब आप उसे. क्लियर है? Yes, yes. आज जो मैंने आपको पढ़ाया है, आप इसको देखो, और उसको देखने के बाद इसमें जितने एक्सपेरिमेंट करने आपको करो, और उसके बाद मैं कल आपको पढ़ाऊंगा क्या आपका oops. Oops. और उसमें सबसे पहले मैं आपको पढ़ाऊंगा इनहेरिटेंस, क्योंकि इनहेरिटेंस से आपके ऊप्स के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलते हैं, जैसे कि पॉलीमॉर्फिज्म, यानी कि ओवरलोडिंग एंड ओवरराइडिंग. तो कल मैं आपको पढ़ाऊंगा ऊप्स का कॉन्सेप्ट, जिसके लिए पहले पढ़ाऊंगा इनहेरिटेंस. ठीक है? ओके.